us to all of you to kindly have your mobile phones in an inaudible mode, please. And what a great entry. The room seems to have brightened up with the presence of our sir. And of course, jab dabang style entry hoti hai, it has to be the one and only. Right from being an actor to a producer to a director, he's ruled the complete Indian film fraternity. Such an honor to have you here. Yahan par, you know, everything was like, yeah, what's really going on? What's up? And the moment you came, everything just set in place. So thank you so much. Such an honor for all of us to have you here. And sincere apologies that we didn't have music for welcoming you. And at the same time, you know, you just came here so much on time. So everyone in the room, let us please applause for the punctuality as well. Thank you so much. Thank you to all our lovely friends from the media. Bahut bahut shukriya for being here with us. And thank you, ladies and gentlemen. Bahut excitement ho rahi hai hame to hear about the written ticket. Bahut sare khayalat aate hain and the lovely thoughts. And ladies and gentlemen, to join Mr. Rehbaz Khan so much, the warm welcome. Please, such an honor for us to have both of you here, and I'm going to request you to kindly join Mr. Rehbaz Khan and Dev Sharma ji here. Thank you so much. I know the room is now quite a space. We're truly, truly honored by all of them. And the next 2 minutes, we're going to kickstart the event. Ladies and gentlemen, the grand unveiling of the... Yes, you're like, well, wow, you can't. Thank you. एक नंबर ये लाइट चालू करो ना, मेरी लाइट बंद क्यों है? यस यस सर सेंटर अ होल हार्टी वेलकम ईच एंड एवरी वन ऑफ यू लेडीज एंड जेंटलमैन. यहाँ पे आप मुंडी जी दोस्तों मोबाइल अब बिल्कुल आ रहा है. एंड ऑफ कोर्स दिस नाउ गेटिंग बैक एज एन एक्टर एंड दिस इज व्हाट आई ऑलवेज वांटेड. एंड देयर इज वन मोर थिंग, आई वांट टू सी यू एज अ सिंगर एज वेल वेरी सून. वेल आई डोंट नो व्हेदर दैट इज माय ड्रीम बाय द वे. सो वी सो डिलाइटेड टू हैव द एंटायर यू नो ब्रिलियंट यू नो डैशिंग हैंडसम हाउस एंड द लवली लेडी हियर. एब्सोल्युटली एन प्लेजर लेडीज एंड जेंटलमैन फॉर ऑल ऑफ अस टू वर्क इन देम हियर ऑन स्टेज. आर वी रेडी? Can I have a louder yes? And this is the film. Very very interesting. May we please also welcome the captain of the ship, Mr. Nishant. Nishant ji, I hope aap shant bhi rahenge. Aap captain of the ship hain abhi. Aur thoda sa Nishant aur thoda sa aap sare raaz ko bhi fash kar dena. Absolutely an honor for me. I mean, look at your smile, you're so dashing. We really look forward to having you on the big screen, of course. And definitely, zaroor chahungi aap hum sab se towards the beginning. You know, you have to really open this for us. And you know, it's the good luck. And Rehbaz Khan was also, you know, the first gentleman who stepped in here. So sare jo shubh raaste aaj se shuruaat ho gaye hain. And I'm going to request our captain of the ship to kindly request Rehbaz Khan for a few words. Shuruaat mein. Unse hum keh sakte hain sir? Bilkul. Hamare shubh shabd Rehbaz Khan se. Hamari film hai Return Ticket. और इस फिल्म के हमारे जो प्रोटैगनिस्ट हैं अरबाज, तो इनका कैरेक्टर है मनमोहन का, जो स्ट्रगल कर रहे हैं और इनके स्ट्रगल से कैसे हमारी जो मेन फीमेल प्रोटैगनिस्ट है उसको कैसे इंसाफ मिलता है, तो उनके बारे में थोड़ा सा अरबाज जी बताएंगे कैसे क्या है. तो अरबाज जी प्लीज़. गुड इवनिंग एवरीवन, बहुत बहुत शुक्रिया आने का.
सबसे पहले तो मैं कहना चाहता हूँ कि निशान जी मेरे पास करीब कुछ 6 महीने पहले आए थे एक स्क्रिप्ट लेके, जो अलग ही स्क्रिप्ट थी, अच्छी थी, लेकिन आई थिंक सम रीज़न वी कुड नॉट डू दैट फिल्म. आई थिंक कोविड भी बीच में बहुत ज़्यादा हो गया तो वो पोस्टपोन हो गया. आई थिंक ही विल स्टिल कंसिडर दैट प्रोजेक्ट. देन ही केम एंड मेट मी फॉर दिस सब्जेक्ट एंड दिस इज़ अ वेरी वेरी इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट. और इसमें जो कहानी है एक बहुत ही आज के मतलब वेरी कंटेम्प्ररी इन द सेंस दैट टुडे अ टॉपिक लाइक दिस नीड्स टू बी टच्ड एंड इट हैज़ बीन हैंडल्ड ब्यूटिफुली एंड इट्स अबाउट अ रेप विक्टिम दैट इवेंचुअली गेट्स जस्टिस एंड टाइम इज नॉट द फैक्टर इन दिस बट जस्टिस डिलेड इज कंसिडर्ड जस्टिस डिनाइड बट इन दिस केस इट हैपन्स एंड इट्स अ ब्यूटिफुली वेल वोवन स्क्रिप्ट and some interesting characters in it and I play one of those interesting characters and I'm really looking forward to this film and I wish the director all the very best. I'm sure he's going to do a great job. Mr. Arbaaz Khan plays the protagonist and plays the most important character in the film. One Return of the most important. There are all other after important years, characters here. Un sabka introduction right now. Well, ladies and gentlemen, I'm going to go the same way they are seated. Maybe please welcome Mr. Desh Sharma here. The black and white guy, and I'm truly excited to welcome the rock star in the house, Adyan Suman, right after this. What a brilliant character you played. We're going to talk about that. Dev, how are you doing? Dev, aapka to naam hi Dev hai. जी. तो जब भी हम शुभ कार्य कोई भी शुरू करते हैं, वैसे भी start by taking the name of the Almighty. We'll start with your name. How are you doing today? I'm doing really good, and thank you so much for coming, guys. आप लोग हमेशा डटे रहते हैं हमारे साथ, तो सबसे पहले आपका साथ होना जरूरी है. और कहना चाहूँगा आप सबको पहले बधाई देना चाहूँगा, हैप्पी लोहड़ी, मकर संक्रांति और उत्तरायण भी है आज. पतंग उड़ाई थी आज अध्ययन ने सुबह. या सो माय कैरेक्टर इज वेरी इंटरेस्टिंग. द नेम ऑफ दिस कैरेक्टर इज कुणाल और बहुत इजी है अपनी एज का कैरेक्टर प्ले करना. सो दैट पार्ट इज सॉर्टेड बट देर इज अनदर पार्ट जो मुझसे करीब 30 साल, इफ आई एम नॉट रॉन्ग निशान जी, 30 साल बड़ा है और वो मुझे जब प्ले करना होगा तो बहुत चैलेंजिंग होगा. और आई एम ग्लैड दैट निशान जी हैज़ दैट विजन ऑफ थिंकिंग ऑफ मी शूटिंग दिस कैरेक्टर. तो थोड़ा डिफिकल्ट होगा लेकिन मज़ा आएगा करने में. और निशान जी के बारे में जितनी तारीफ़ की जाए कम है. मैं इन्हें मेरी पहली फिल्म जब यारियाँ रिलीज हुई थी तब से जानता हूँ और इन्होंने हमेशा अच्छे प्रोजेक्ट्स को लेकर मुझे अप्रोच किया है. तो मेरा सौभाग्य है कि मैं आपकी फिल्म का पार्ट बन रहा हूँ. थैंक यू सो मच सर. Thank you very much, Dev. And whenever you feel that, you know, finding it difficult, like, how will you act? You know, of course, you know, हमारे साथ सर तो हैं. Bindaz, you're on stage, and he is the latest youngest icon in the country for all the positive acting that you've done. Amazing work, commendable thank work. You. We just love watching you. Thank you so much. Thank you so much for having me, guys. Good evening. I'm very honored to be a part of this project, of course. When sir came to me with the script, जैसे अरबाज सर ने कहा कि आज के ज़माने में ऐसे टॉपिक को छेड़ना बहुत ज़रूरी है और हम कहीं ना कहीं कर्मा के बारे में भी बात करते हैं और मेरी ज़िंदगी में मेरे साथ भी कुछ ऐसी चीज़ें हुई हैं. जब मेरे साथ वो सारी चीज़ें हुई थी तो मैं बहुत गुस्से में था, तो मैं चाहता था कि मैं बदला निकालूँ, लेकिन माई फादर ऑलवेज टोल्ड मी दैट बिलीव इन कर्मा. जो होना है वो विल कम बैक. आई डोंट यूज़ द वर्ड द रॉन्ग वर्ड बट अगर आप किसी के साथ बुरा करते हैं तो वो इट डेफिनेटली कम बैक टू यू अगेन एंड दिस इज समथिंग दैट रियली रिलेट. रिटर्न टिकट सबका होता है लाइफ में. सो आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू बीइंग अ पार्ट ऑफ दिस. बी ऑनर्ड टू वर्क विद अरबाज सर. देव इज अ फ्रेंड, रुस्लान इज अ फ्रेंड. सो आई एम लुकिंग फॉरवर्ड एंड आई थिंक इट्स गोइंग टू बी अ वेरी एक्साइटिंग जर्नी. इज एन एब्सोल्युटली पैशनेट डायरेक्टर. आई रिमेंबर आस्किंग हिम सर कि मैं 32 साल का किरदार प्ले कर लूंगा, जब मैं हैव टू प्ले 50 और 60 ये कैसे प्ले करूंगा और मेकअप कैसा रहेगा. तो ही went into this entire detailed narration of how I'm going to do this. So I think he's absolutely passionate and absolutely clear with his vision, and that's what an actor requires today. So all the best to the entire team, all of us, man. Thank you for having me here. Wonderful. Wow, everything is already, all the homework is done. And I think I must say, ladies and gentlemen, हम सब लॉकडाउन घर में बैठे थे, कुछ नहीं कर रहे थे, पर इन्होंने तो सब कुछ कर लिया, अपना कंप्लीट परसेप्शन भी कर लिया. 30 साल बाद आप कैसे देखेंगे, क्या बात है. आई मीन सो मच ऑफ होमवर्क डन. कम ऑन लेडीज एंड जेंटलमैन, एवरीवन इन द रूम, कैन वी हियर अ लाउड अप्लॉज फॉर ऑल ऑफ देम. एंड रिक्वेस्ट येट अनदर एक्टर हु बिलोंग्स टू द फैमिली ऑफ लेजेंड, राइट फ्रॉम अरबाज सर हु बिलोंग्स टू द फैमिली ऑफ लेजेंड. एंड व्हाट अ ग्रेट फीलिंग, यू नो, टू हैविंग सीन, you know, your dad, you know, Salim Khan's work, and of course we have
The gentleman who is here with us, ladies and gentlemen, maybe please put hands together for Ruslan Mumtaz ji. And of course, sorry, the name Mumtaz se wo ji aata hai. So, you know, because, you know, of the beautiful legendary figure. How are you doing today, sir? Good evening, everyone. Thank you so much for being here. So, Nishan ji, when he offered this part to me, obviously, main, मतलब वैसे भी यंग लगता हूँ और अगर कोई डायरेक्टर मुझसे बोले कि यू नीड टू प्ले अ 60 ईयर ओल्ड कैरेक्टर तो मैं सोच रहा था कि ये मैं कैसे करूँगा. सो इट्स अ बिग टास्क ऑन अस एज एक्टर्स एंड ऑन हिम टू इवन विजुअलाइज समथिंग लाइक दिस. आई सेड यस बिकॉज इट इज़ अ बिग चैलेंज एंड आई थॉट यू नो इट्स टाइम टू टेक चैलेंजेस. एवरी एक्टर इज डूइंग इट एंड वी मस्ट डू. आफ्टर दैट आई कम टू नो अध्ययन इज डूइंग इट. इज अ डियर फ्रेंड गुडलीन आई वर्क विद शी इज डूइंग इट. And then just the icing on the cake is Arbaaz bhai. Yay! If Arbaaz bhai says yes to this project because you know, everybody knows the kind of work he's done, to abhi to kuch tension lene ki baat hi nahi hai. I think we'll surely sail through. Wonderful, wonderful. And of course, I must mention, you know, Adyan Soman, who also belongs to the family of legend. I think all of you all have had experience and main zarur puchungi kis tarah se aapne apne aap ko mirror mein dekh ke imagine kiya hai. But right after we invite the lovely lady, ladies and gentlemen, may we please give it up for the supremely gorgeous and of course a very talented actress, Gurleen Chopra, who's getting the character of her lifetime. And Gurleen, your life is gonna change after this wondrous character. Can I please request you to be here with us? You're looking absolutely stunning. थैंक यू सो मच फॉर कमिंग. सबसे पहले तो मैं निशान जी का थैंक यू कहना चाहूँगी जिन्होंने मेरे ऊपर ये ट्रस्ट किया कि मैं इस कैरेक्टर को निभा सकती हूँ. इस कैरेक्टर के दो शेड्स हैं. एक, जब वो 17 साल की लड़की होती है तब उसने कैसे अपनी लाइफ को देखा और क्या क्या उसकी लाइफ में हुआ. और फिर वही लड़की एज के साथ जब 50-55 की हो जाती है उसकी सारी लाइफ का एक्सपीरियंस. और ये जो कैरेक्टर है ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स कैरेक्टर है जिसके अंदर बहुत पेन है जो उसके साथ लाइफ में बुरा हुआ. सो ऑल दीज थिंग्स की निशान जी ने कैसे मेरे ऊपर ट्रस्ट किया कि आई कैन प्ले दिस कैरेक्टर विद द एज ऑफ 70 एंड विद द एज ऑफ 55. सो इट्स रियली रियली चैलेंजिंग फॉर मी. मैं बहुत ज़्यादा रिसर्च कर रही हूँ और ये कैरेक्टर ऐसा ना आपने पहले कभी देखा होगा ना कभी सुना होगा. दिस इज़ माई प्रॉमिस विद यू. Thank you so much, Nishan ji. Gurleen, I can only give you one. It's not a tip, but a suggestion. आपको रिसर्च करने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपके फिल्म में जो भी है ना इन सब के आप फेरे ले लो and you will be an expert. Trust me on that. You absolutely belong this. And before I request our director to speak a few words, I'm also going to thank the rest of our cast. You know, for return ticket after 30 years. कभी सोचा है? 30 years long romantic trip. वो कौन कैसी ट्रिप है वो सब ऑफ कोर्स अनवील करेंगे हमारे डायरेक्टर साहब. बट अ हम्बल थैंक्स टू आवर एंटायर प्रोडक्शन टीम. टच एवरीवन हु इज हियर ऑन स्टेज. मेरी तो आंखें मैं ब्लिंक नहीं कर रही हूं बिकॉज़ आई डोंट वांट टू मिस आउट ऑन अ सिंगल सुपर सेकंड यू नो टू रियली मिस आउट ऑन टेकिंग अ लुक एट यू ऑल. वेल लेडीज एंड जेंटलमैन, वी आल्सो लाइक टू थैंक द रेस्ट ऑफ आवर क्रू फॉर बीइंग हियर विद अस वेयरएवर यू आर. मे बी आल्सो थैंक आवर राइटर Pratyush Dwivedi. क्या beautiful कहानी लिखी है. It's always about the content. We always say content is the king. And of course हमारे साथ हैं निशांत रंजन जी जो हम सबके साथ बात करेंगे. हमारे creative director हैं नितेश श्रीवास्तव and अंकिता आनंद. Our creative producer is अमित वर्मा. Co-creative producer is श्रवण पुंडीर. Our DOP is महेश आने. Our music director Andrin Elbridge and Fernando Noriega. Executive producer Deepak Prajapat. And ladies and gentlemen, I also need to thank the casting. Well, the film casting is done by Chirag Khan, our casting director. Ladies and gentlemen, we're also going to have a surprise entry pretty soon. That is Hindustan Bhau. Tumhi kuthe hai Bhau. Whenever you come, we look forward to welcoming you. And Swaradeep Kakkar ji, we're also looking forward to welcoming you and the rest of the cast as well. I'd like to definitely acknowledge their presence if they're around and invite them here. And if not, of course, the media is here to get in touch with you. We're also going to thank and invite Shweta Tiwari, Mugdha Godse, Amit Jay, Neelam Kothari ji, Raj Kapoor Shahi ji, Asif Tambe ji, and Ashwin Krishna pretty monsoon. And now, ladies and gentlemen, maybe please give it up once again for the captain of the ship, Nishant Ranjan ji. Nishant ji, main aapko dekh rahi hu.
जब आपके कास्ट से सभी अपने कैरेक्टर्स के बारे में इतना कुछ कह रहे थे, आप बहुत खूबसूरती से मुस्कुराते, वो कहते ना नॉटी ग्रिन है, तो क्या राज है, मतलब क्या किया आपने इस पूरे लॉकडाउन के समय में, प्लीज हमें बताइए। और हर कैरेक्टर जो यू नो एग्जैक्टली परफेक्ट है जो आपने हमें फिल्म बताई और जिस तरह से आप प्लान कर रहे हैं, कुछ कुछ राज हमारे मीडिया के लिए प्लीज फाश कर दीजिए। शुक्रिया। ये स्टोरी आज की नहीं है, इसे मैंने लिखा था आज से 10 साल पहले, और 10 साल से ये मेरे अंदर चीजें चलती थी, और इन 10 सालों में धीरे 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 चीज आप समझ सकते हो कि 10 साल की जो जर्नी होगी वो कैसे जर्नी होगी। तो इसलिए जब भी मैं जिस एक्टर से मिला तो मैं बिल्कुल विजुअल थ्रिलर था कि मैं क्या करने वाला हूँ। और इसमें और भी इम्पोर्टेंट करेक्टर्स हैं जिनको यहाँ पे भी इंट्रोड्यूस नहीं किया गया है, जो ये 4 फ्रेंड्स हैं जिसमें अभी हैं, एक अमित जी हैं, तो मैं चाहूँगा कि अमित जी आप ये स्टेज पर आइए और अपने करेक्टर के बारे में बताइए कि क्या है। Thank you so much for coming. First of all, I'll say I need the blessings of all of you desperately, because I'll be sharing the stage right now and then camera later on with these legendary actors. I need the blessings of all of you. Well, mera kirdaar hai, main Supreme Court ka judge hoon. Who's a very nyayapasand aadmi. Shuru se uske justice mein court mein jo bhi koi cases aaye, he's been very very prudent with all his cases. बट जब बात खुद पे आती है तो थिंग्स जस्ट चेंज। एंड वन मोर थिंग आई वांट टू ऐड, दिस इज माय थर्ड फिल्म विद निशान जी, एंड इट वाज नॉट ओनली द जर्नी फ्रॉम 30 to 65, बट यस इट वाज निशान सर, आई वर्क विद हिम बिफोर इन पास्ट 2 फिल्म्स ऑफ हिज, एंड इट वाज सिंपली अमेजिंग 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 टू वर्क विद हिम। ही इज सो प्रिसाइज, सो क्लियर विद एवरी सिंगल थॉट ऑफ हिज, एंड सो लुकिंग फॉरवर्ड फॉर द थर्ड फिल्म। थैंक यू सो मच। एक इम्पॉर्टेंट करेक्टर और है जिसमें जो गोल्डिन की मदर का करेक्टर कर रही हैं, असीमा जी, तो मैं चाहूँगा असीमा जी आप भी आइए और अपने किरदार के बारे में कुछ बताइए। थैंक यू वेरी मच अरबाज साहब, आप अध्ययन जी, आप पटना से हैं, मैं पटना से हूँ, रिश्ता नहीं निकाल रही। मैं ओवरब्लेम्ड हूँ क्योंकि एक तो क्या होता है कि एक्टर जब कैमरे के सामने आता है ना थोड़ा चार्ज हो जाता है, बिकॉज एक्टर नीड्स ऑलवेज कैमरा, सो आई एम इन फ्रंट ऑफ कैमरा। एंड आपकी माँ के साथ मैं ऑलरेडी काम कर चुकी हूँ, अंजना जी के साथ। और सबसे पहले मैं यहाँ जो लोग हैं, फॉर्मेलिटी ये है कि आपका स्वागत करती हूँ, धन्यवाद। और निशांत का कि मुझे ये कैरेक्टर के लिए बहुत सूक्ष्मता के साथ इन्होंने एक एक डिटेल्स को मेरे साथ शेयर किया कि कैसे एक लड़की पूरी कहानी क्यों बताना, फिर फिल्म क्यों देखेंगे। पर हाँ, मैं एक इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर कर रही हूँ, एक ऐसी बेटी की माँ जो रेप विक्टिम है, और बहुत बारीकी से इस पर काम किया गया है, जैसा कि सभी ने बताया है कि ये कैसे, जो कल ही मैं फिल्म देख रही थी कि बैक टू द फ्यूचर, ये फिल्म कुछ कुछ उसकी याद आप लोगों को दिला देगी। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू यहाँ पे जब भी हमारे कास्ट हैं और जो भी आप लोग गेस्ट हमारे हैं और ये खूबसूरत मोहतरमा, सबका बहुत बहुत धन्यवाद दिल से। थैंक यू वेरी मच। बहुत बहुत शुक्रिया मैम। मेरा नाम सिमरन आहूजा है, और जैसे कि आपने कहा कि आप ही पटना से हैं और आप कह रही थी मैं रिश्ता नहीं बना रही हूँ, लेकिन इस फिल्म से तो आपका जिंदगी भर का इतना गहरा रिश्ता हो जाएगा कि आप तो कहेंगे कि हम तो ऑलरेडी बंधन में हैं। तो बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत खूबसूरत लग रहा है आपको सुनकर, एंड ऑफ कोर्स द फैक्ट दैट यू आर आवर लेजेंडरी एक्ट्रेस, एब्सोल्युटली वंडरफुल हैविंग यू हियर। थैंक यू डियर मैम। यस सर। और भी जितने भी अपने क्रूज हैं, जैसे वीडियो पे महेश जी, और भी जो लोग उनको इंट्रोड्यूस करते हैं, बुलाते हैं, जरूर सर। और मैं जरूर बुलाना चाहूंगी चिराग खान को, जो हमारे कास्टिंग डायरेक्टर हैं फिल्म के, एंड वी आर अवेटिंग द प्रेजेंस ऑफ हिंदुस्तान भाऊ, जरूर इनवाइट करना चाहेंगे हमारे क्रिएटिव डायरेक्टर, इफ यू आर अराउंड, नितेश श्रीवास्तव जी।
and Pratyush Dwivedi. Okay. I'll come to my point. Nishan ji, first, thank you so much. और मुझ पे भरोसा करने के लिए फर्स्ट टाइम सर मैं कहना चाहूंगा कि एक डायरेक्टर ने कास्टिंग डायरेक्टर पे भरोसा किया है. फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें किसी भी चीज की पॉइंट ऑफ व्यू नहीं था कि उन्होंने कहा कि नहीं चिराग यही करो. ऐसा मैंने बहुत सारे डायरेक्टर्स के साथ काम किया है. हर हमेशा उनकी चॉइस होती है. वो कहते हैं कि नहीं इनको ही कास्ट करना है, हमें यही एक्टर चाहिए, हमें ऐसा ही है. बट यहाँ पे ऐसा नहीं हुआ. यहाँ पे मुझे मेरी थोड़ी सी चलाने के लिए मिली. मैंने कहा सर हम ग्रुप सर्कल एक फैमिली में काम करते हैं. जो मेरी फैमिली है वापस से रुस्लान के साथ मैं काम कर चुका हूँ, देव सर के साथ, अरबाज सर के साथ ये पहला प्रोजेक्ट है. ऐसा अध्ययन भाई के साथ काम कर चुका हूँ, गुलिन के साथ भी पहला प्रोजेक्ट है. बट आई एम रियली थैंकफुल कि मुझे फर्स्ट टाइम ऐसा मिला कि डायरेक्टर ने मुझे कहा कि चिराग यू आर ओपन, आप बिंदास कास्ट करो, आई एम होपिंग ऑन यू. और इन सबको एज में दिखाना, मतलब आप देख रहे हो सब इतने हैंडसम लड़के हैं और हमारे अरबाज सर के लिए मैं क्या बोलूं, इतने सब हैंडसम को मुझे एजेड बताना है वो भी 65 में, तो वो कन्विंस करना और उसको वापस लेकर आना, इट वॉज वेरी हार्ड फॉर मी. बट सब स्मूथली चला गया. आई एम वेरी थैंकफुल फॉर एवरीवन. और अरबाज सर रियली थैंकफुल फॉर यू टू डूइंग दिस प्रोजेक्ट. थैंक यू सो मच. एक्चुअली वी आर ऑल वेरी एक्साइटेड टू सी अरबाज खान सर. तो सर जब मुझे पता चला यू आर कमिंग हियर, बिकॉज यू नो आई नो फॉर अ फैक्ट यू नो दैट आई हैव बीन इन टच विद यू, मैंने कहा नहीं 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 एक सेकंड, वो प्रोड्यूसर है कि डायरेक्टर है? नहीं वो एक्टर. आई सेड रियली वो एक्टर है, तो प्लीज इनसे एक और मेरा सपना है, मैं उन्हें सिंगर की तरह भी देखना चाहती हूँ. प्लीज कोई तो फ्रेंड्स ऑफ अबीरिया या कोई तो प्लीज मेक इट पॉसिबल समहाउ. बट really your boss we are truly delighted to watch you. no gaane ke liye nahi keh rahi, no abhi nahi keh rahi, wo aap log sets pe kar lena sir, okay, enjoy kar lena. But main zarur kehna chahungi we really want to watch you on the big screen as an actor, as a dashing actor, as a protagonist of the film. And who's playing the antagonist in the film, thoda sa pooch sakti hu ki nahi? hoy the rock star in the house. आप लुक सी देते हो, दैट्स इनफ यार. यू डोंट हैव टू इवन स्पीक. आई मीन व्हाट अ लुक यू हैव यार. इट्स रियली गॉड्स ग्रेस. वुड यू लाइक टू से समथिंग मोर अबाउट? कम ऑन, देयर इज नो पॉइंट, जस्ट वेट फॉर इट, वी जस्ट वॉच. एज इट इज वी आर वॉचिंग यू एवरी डे. मतलब पूरा टाइम हम आप ही को देखते हैं, यू नो कहां पर देखते हैं, ऑफ कोर्स यू नो ऑन आवर ओटीटी प्लेटफॉर्म. ऑलराइट, वी हैव आवर स्टार हियर विद अस. इधर देख, Hindustan Bhau? Hindustan. Absolutely, the rock star. Wow. Please have Hindustan Bhau here with us on stage. Hamari Hindustan ki shaan hai. Kaise hain aap sir? And bahut bahut maza aa raha hai, main aapko pehli baar dekh rahi hu, but you're like the golden man. So aaiye dosto, come on, Hindustan ki shaan, Hindustan Bhau. Kya kehna chahenge aap sir is film ke bare mein? Pehle to yahan pe sab bade bade diggaj hai, main kya bolega? बहुत छोटा इंसान है, मगर ये हिंदुस्तान ने इतना प्यार दिया उसके लिए आपका बहुत बड़ा धन्यवाद है. बस बाकी ये मौका मिला है इनके साथ खड़ा रहने का, वही बहुत बड़ी बात है. जय हिंद. थैंक यू. मुझे लगा था हिंदुस्तान भाव है तो कुछ इधर दिन शायद कुछ तो होने वाला है, कुछ तो परफॉर्मेंस होगा. क्या बात है. थैंक यू सो मच सर. लेडीज एंड जेंटलमैन, इट इज टाइम फॉर अस फॉर द अनवीलिंग off the poster. But before that, Nishanji, what do you like to say everyone who's here with us, of course for the unveiling hum sab calm down denge yahan par, is there anyone else you like to invite on stage please? Jo hamare OTT platform ke CEO hain Rakesh ji hain kya? Sky 9, ladies and gentlemen, hamari jo film hai Return Ticket after 30 shall be premiered on Sky 9. Come on, can we all put our hands together for Sky 9? आप सब कहानी का यहाँ पे मैं बहुत स्वागत करता हूँ. निशान जी जब मेरे पास आए थे अपनी स्क्रिप्ट लेकर, तो उसमें जो मुझे सबसे महत्वपूर्ण चीज लगी वो ये जर्नी ऑफ लाइफ. आप एक फिल्म में कभी भी 20 साल से लेकर 60 साल की जर्नी नहीं दिखा सकते. बस जब उन्होंने सुनाया कि किस तरह से एक रेप पीड़िता को उनका बेटा इंसान मिला है, इतनी खूबसूरत जर्नी मुझे लगी और हमने तुरंत उसको ओके कहा. और ये बुलेट था
हवा चढ़ गया सर जो यू नो स्काई नाइन वैसे कहते हैं हमेशा यू नो आई एम फीलिंग ऑन क्लाउड नाइन तो स्काई नाइन सुन के ही ऐसा लगता है यू नो लाइक एक्चुअली आई एम फीलिंग ऑन क्लाउड नाइन सो थैंक यू फॉर दिस वंडरस अपॉर्चुनिटी टू रियली गिव रिटर्न टिकट आफ्टर 30 इयर्स दिस ग्रैंड अनवीलिंग जो हमारा लॉन्च हो रहा है आपके डिजिटल प्लेटफॉर्म पर सर और क्या कहना चाहेंगे अबाउट दिस वंडरफुल स्टार कास्ट जो है हमारे सारे सितारे स्काई नाइन पर आ रहे हैं इस फिल्म के दौरान व्हाट यू लाइक टू से अबाउट ऑल आवर सुपर स्टार्स हु आर हियर विद अस टुडे ये कहना चाहूँगा कि इतनी बेहतरीन अदाकार हैं मैंने इनको देखा है उनका काम आप सब भी जानते हैं और जो मेरा विजन स्काई नाइन को हमारा जो विजन अप्लाई करा है वो है क्लासेस टू क्लासेस हम ये चाहते हैं कि यहाँ पर जब भी कोई बात होती है चैनल की बात होती है हर कोई कहता है नेटफ्लिक्स अमेज़न पता नहीं विदेशों की और कौन कौन से प्लेटफॉर्म्स हैं जब की चर्चा होती है हम इसके लिए काम करना चाहते हैं हम उसके लिए काम करना चाहते हैं मैं सारे कलाकारों को धन्यवाद देना चाहता हूँ इनको पता था ये कार्यक्रम स्काई नाइन के लिए बन रहा है इन सारे कलाकारों को पता था ये कार्यक्रम स्काई नाइन के लिए बन रहा है और इन्होंने इसके लिए हाँ बोला ये बड़ी महत्वपूर्ण चीज़ है जो कि हम जैसे लोग जब उठते हैं या आगे बढ़ते हैं तो सबसे बड़ी समस्या ये होती है कि किस प्लेटफॉर्म के लिए आप काम करो जी जी तो हमारा जो ग्रो है बहुत अच्छा है और लोग जो उन पर ट्रस्ट कर रहे हैं बहुत अच्छा है हमारे जो स्ट्रीमिंग्स हो रहे हैं आप उन्हें देखें हमारे विजन को समझें हम कोई भी कार्यक्रम एरोटिक नहीं लेकर आ रहे हैं हम बेहतरीन कहानियां लेकर आ रहे हैं बेहतरीन कलाकारों को जो जो छोटे हैं जिनको मौका नहीं मिला उनको भी मौका दे रहे हैं और जो क्लासेस हैं वो आपके सामने खड़े ही हैं उनके साथ हम काम कर ही रहे हैं तो फिर धन्यवाद आप सबका इस खूबसूरत शाम को और हसीन बनाने के लिए और स्काई लाइन और आप मिलकर आगे बढ़ते हैं और हमारा एक सिंपल सा विजन है कि हम ऐसा प्लेटफॉर्म तैयार करना चाहते हैं जिसमें गांव के भी कलाकारों को मौका मिले इसके लिए हमने रीजनल्स काम किए हैं और अभी हमने इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल हुआ था खजुराहो का 130 देशों में लाइव टेलीकास्ट किया उसमें हमने बुंदेलखंडी मणिपुरी भाषाएं आप हमारा ऐप डालेंगे तो मणिपुर में फिल्में आती हैं उसमें आसामी फिल्में आती हैं पंजाबी फिल्में आती हैं पंजाबी मतलब हर लैंग्वेज को हम प्राथमिकता दे रहे हैं और उसके अलावा हम वो प्लेटफॉर्म भी लेकर आ रहे हैं कि आप कम से कम आने वाले समय में हमें इतना मजबूत करें कि हम अमेज़न और नेटफ्लिक्स के साथ कम्पिटिशन कर सकें हमारे राइटर को पता नहीं क्या ख्याल आए कि उन्होंने एक ऐसी फिल्म लिखी जो अब तक कभी क्रिएट नहीं हुई थी मे बी प्लीज वेलकम प्रत्युष द्विवेदी जी नमस्ते सर आपका तहे दिल से स्वागत है कैसे हैं आप सर आप तो हमारे आज रॉकस्टार बन गए लेकिन मैं जरूर कहना चाहूंगी कि हमारी जो ब्यूटीफुल कास्ट एंड क्रू है सभी लोग बिल्कुल वक्त पर आए थे और आप ही का इंतजार था लेकिन आपने क्या बेमिसाल लिखा है इट्स ऑलवेज द कॉन्टेंट ऑफ द फिल्म जिस पर सब कुछ निर्भर होता है एंड वी रियली गिव द एंटायर क्रेडिट टू यू क्या कहना चाहेंगे सर इस ब्यूटीफुल फिल्म के बारे में वी जस्ट मेकिंग एन अटेम्प्ट टू मेक द थिंग्स फीजिबल एंड देयर इज द मोस्ट हीडियस क्राइम व्हिच इज ऑलरेडी been taking place across the globe. They're just trying to portray some of the things which at least can help us in preventing these acts. Our attempt is only this. And especially this Me Too movement when it started, कई सारे ऐसे केसेस थे जो कि बहुत पुराने दबे हुए भी थे जो कभी आज तक सरफेस पर नहीं आ सके थे वो एक आइडिया मुझे जनरेट हुआ एंड फ्रॉम दैट पर्टिकुलर पॉइंट आई स्टार्टेड दिस जर्नी शायद मैं इस माध्यम से किसी भी तरीके से कुछ लोगों को भी अगर इंसाफ दिला सकूं, मेरे लिए बहुत बड़ी मेहनत सफल हो जाएगी थैंक यू वेरी मच व्हाट अ वंडरफुल कॉज सर एंड टू पुट इट इन सच अ फॉर्म यू नो व्हिच विल रियली चेंज एवरीथिंग यू नो जो होना चाहिए जो बदलाव आना चाहिए एंड व्हाट अ वंडरफुल वे ऑफ पुटिंग इट ऑन दिस प्लेटफॉर्म एंड ऑफ कोर्स यू नो वी ऑल लव फिल्म्स वी ऑल बचपन से जब से पैदा हुए हैं वी ऑल फॉलो
you know, films and Bollywood has been so close to our hearts ki hum ek bhi din Bollywood ke bina soch nahi sakte hain. And thank you for bringing this on this wondrous platform, this wonderful jo aapne likhai ki hai, you My written this wonderful. Well, ladies and gentlemen, and now is the most important aspect of the film. वैसे हम कैप्टन ऑफ द शिप बुलाते हैं डायरेक्टर साहब को, लेकिन डायरेक्टर साहब आपसे भी जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो हम सबको बिल्कुल खुश करते हैं, दैट इज ऑफ कोर्स द प्रोड्यूसर ऑफ द फिल्म. वैसे जेमिन आई कॉल देम द शहंशाह एंड द डॉन ऑफ रिटर्न टिकट आफ्टर 30 इयर्स. मे वी प्लीज वेलकम ओमर शेख जी. ओमर जी. Okay, he's coming in a few minutes, in 5 minutes, perfect. He's the producer, sir. He may come whenever he wants. Absolutely, it's up to him. We'll all wait for him, sir. Puri raat bhi hum unka intezaar karenge, because he's the producer of the film. We'll really, truly look forward to welcoming in the same dashing way. And for the unveiling, we'll definitely wait for him. And I'm going to request you all to please spread out a little bit. And thoda sa, we just wait for 5 minutes since we're waiting for our producer. And we're going to get into the return ticket. Kabhi return ticket ke baare mein hum sochte hain, to you know, kaun si baat yaad aati hai? Pehle to of course kuch return ticket to hui nahi, because hum sab lockdown mein the. 6% aur fat apni body mein se nikalna hai, so I should look like 17 years old girl screen ke upar. Aur jab 55 ka hume karna hoga, to uske liye main fir again se dusri diet follow karungi. सो मैंने निशान जी से प्रॉमिस किया है कि मैंने 10th जैन को अपने जिम से इनको एक अपना BMR का फोटो भेजा था. सो उसमें मेरा 27% फैट था, जो मैं 21% पे लेके जाऊँगा. एंड उसमें मेरा मेटाबॉलिक एज था 23, सो मैं 18 पे लेके जाऊँगी 10th February तक. दैट्स माई प्रॉमिस विद निशान जी. मुझे विश्वास है. निशान जी आप ये भी देखते हैं एज अ डायरेक्टर? वाह, आई हैव नो आइडिया. आप बताइए, रिटर्न टिकट की जब बात होती है, व्हाट इज दैट कम्स टू योर माइंड यार? You were so good for everyone's ego, actually, you know. You make everybody feel so great. Yeah, I know that. But with me, you love everybody else also. Okay. निशान जी जब मेरे पास ये सब्जेक्ट लेके आए थे, तब जो खास बात इस सब्जेक्ट में है कि ये, जैसे मैंने पहले भी जिक्र किया था कि बड़ा आज के ज़माने में ऐसे टॉपिक को टच करना बहुत ज़रूरी है. क्योंकि बहुत से ऐसे इंसिडेंट्स होते हैं, बहुत सी ऐसी चीज़ें लोगों के साथ होती हैं जो दबी रह जाती हैं और उसका कुछ हो नहीं पाता, और उससे बहुत सोसाइटी में या लोगों के लाइफ में भी बड़ा दुख होता है. तो इट्स अ स्टोरी ऑफ अ वेरी वेरी ब्रेव फैमिली. इन फैक्ट द हस्बैंड एंड द सन, दे बोथ एंड द डॉटर, दे काइंड ऑफ बिकम अ सपोर्ट सिस्टम फॉर द मदर हु वॉज वंस अ रेप विक्टिम. And how they fight this journey against the most toughest opposition to get justice for an incident that has happened like 30 years back. So it's very well written. Screenplay bada interesting hai, and characterizations bahut acche hain. So it was like a no brainer for me to, particularly the role that was offered to me was something that I was could relate to also. So it was like a no brainer for me to just come on board and get excited, and now I'm looking forward to the shooting. Simran. Yes sir. Ho gaya. Jab jana producer aaya to main sadar gayi thi bilkul. Come on, maybe please welcome Mr. Omar Sheikh. Sorry sir, but aapka naam bhi ekdam itna dashing hai, itna shehnshah jaisa hai. So absolutely an honor sir for us to welcome you here. Thank you so much Omar Sheikh sir. So main zarur kehna chahungi aapke क्रू के बारे में. एट फर्स्ट थैंक यू वेरी मच अरबाज सर, आपने जिस तरह सिमरन का, मैं तो डर गई, वो डर वाले डर की तरह. एक्चुअली थैंक यू सो मच ओमा सर, एब्सोल्युटली एन ऑनर फॉर ऑल ऑफ अस टू हैव यू हियर. सो द एंटायर क्रू इज हियर, और हम सब आपके इंतजार में थे फॉर द ग्रैंड अनवीलिंग टू हैव द पोस्टर लॉन्च. आप क्या कहना चाहेंगे? इतना खूबसूरत सा प्रोजेक्ट है सर, विच इज गोइंग ऑन फ्लोर्स फेब्रुअरी के महीने में, इतना खूबसूरत सा जो मोस्ट अमेजिंग प्रोजेक्ट, मोस्ट अवेटेड प्रोजेक्ट, हम सब और फ्रेंड्स फ्रॉम द मीडिया और हम सब वेट कर रहे हैं फॉर द रिटर्न टिकट. आप क्या कहना चाहेंगे आपके इस प्रोजेक्ट के बारे में? मैं तो एक लाइन में ही कहूँगा, ऑलरेडी आप लोगों ने सब कुछ कह चुके हैं, सबको थैंक्स कहूँगा. इतना सारा क्राउड हमारे यहाँ पर जमा हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह, बस हमको सक्सेस मिले इसकी दुआ कीजिए, और कुछ नहीं. माशाल्लाह, आपके सर एक सेंटेंस में ही सारा जहान आ गया, और उससे ज़्यादा तो मैं भी कुछ नहीं कह सकती हूँ. निशान जी, हमारे डायरेक्टर साहब कुछ कह सकते हैं, प्लीज़ कहिए सर.
हमारे क्रिएटिव डायरेक्टर नीतीश हैं क्या? ओके हमारे और दूसरे कास्ट एंड क्रू जो हैं उनको भी चाहूँगा कि इनवाइट करना चाहूँगा, हमारे डीओपी महेश जी को। जी सर। महेश आने जी, may we please have our DOP, director of photography, please? Okay, अच्छा। नीलम गुप्ता जी। अच्छा। Okay, महेश जी। We're going to invite the entire cast and crew, and then we're going to have only our main cast here on stage for the photo op. We'll go ahead for the unveiling after that. Ma'am, truly a hearty welcome. How are you? Sir, we want to know. You. We want to know too. Thank you, sir. Sir, you can go ahead and invite the rest of the group. Mahesh ji, film ke baare mein aap kuch. Namaste and thank you for having me on this film. When Nishan is a very, very old friend, we have not worked together. We talk on the phone many times about scripts, about films, etc., etc. And when this film did turn up and we said we'd work it together, the lovely part of it was we were supposed to shoot this film in Arunachal Pradesh, you know, so which I thought was fabulous to have such a lovely locale and background for a film that's very hard hitting. So primarily I think it would be a lot of fun to work on this project, and of course with this great crew and all these lovely actors all around me, so it should be fun. Thank you very much for having me here. Thank you so much for giving all the 5 stars to the creativity. Sir, and thank you, sir. That's the mic for you. And Omar Sheikh, sir, is it always that you never smile? मतलब हम wait कर रहे हैं आपके मुस्कुराहट की, क्योंकि unveil होने जा रहा है हमारा. All to have a good semi circle. उसके बाद अध्ययन सुमन आप कहाँ भाग रहे हैं? Oh, thank you, thank you. Actually, you're the rock star, so you should be like, okay, going. अरे आप सब लोग यहाँ क्यों आ रहे हैं? For the unveiling we'll have it after the photo op. Ek photo op ho raha hai hamara. Should be our main cast to be here on stage. Ashwini Krishna aa jao. And everyone who is seated there, I know hum sab soch rahe hain, maybe in between the lines whatever I heard imagine kar rahi hu, but of course we truly have to wait for the return ticket to go on the floors next month, February 2021. And 2021 is truly gonna be the brightest with this most wondrous film on Sky 9, which will be premiered in 2021 itself. So heartfelt congratulations to all of you for the film going on the floors just next month, few days later. I have no idea what did you plan the last 9 months, how did you imagine yourself, but hum sab bhi sabri se intezar kar rahe hain for the return ticket. So guys, it's time for all being here with us on this most fabulous day. So this is the first time hum complete cast and crew ko dekh rahe hain, the first time after the lockdown that we see the entire cast and crew who've really assembled for a film. And Nishant ji, the director, and of course Omar Sheikh sir, वैसे तो हमें पता नहीं था, we'll have your presence today or no, I think this is all because of your presence. So thank you. जहाँ पर आपका presence होगा, यहाँ आपके you will definitely be the most shining star. Thank you. Ladies and gentlemen, once again, please give it up and good luck to Return Ticket after 30 years. Simran, अभी जो और cast हैं, दो तीन लोग हैं जो बच्चे हैं, उनको हम बुला लेते हैं. Please बुलाइए sir. Please. Okay. Monica. Okay, so can we all shift the side? Pooja Joshi. Thank you, ma'am. Ajay. Anjali Sharma. Shalu Chauhan. Yes, sir, we can take all the names. Please come, sweetheart. Come from, there's only one side, the steps. Please come. You can come in the center. Yes.
काजल सिंह प्लीज कम इन द सेंटर वी जस्ट स्क्वीज इन वी ऑल टुगेदर यू ऑल वन फॉर द नेक्स्ट कपल ऑफ डेज वीक्स मंथ्स हां भाई अरे मोबाइल दैट्स इट सर सो कैन वी जस्ट मिनट आसिफ भाई Adhya, now you're going to help me in making a very good semicircle. Yes. Now you're going to help me for that. Shukriya. Ooh la la la, this is the moment we were all waiting for, ladies and gentlemen. And I'm going to ask Director Saad and Prince from the media, should we do the photo op now so that we can do the unveiling? Uske baad? जस्ट एक चीज कहना चाहूँगा कि यहाँ पे जितने भी कास्ट दिख रहे हैं अभी स्टेज पे ये सारे के सारे कास्ट इस फिल्म के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है कोई भी ऐसा नहीं है कि जस्ट एक कैमियो के लिए आया और बस यू ही था जब आप इस फिल्म को देखेंगे तो हर करेक्टर का क्या इम्पोर्टेंस समझ में आएगा तो दैट्स वाई मुझे हर करेक्टर के एक्टर्स के नाम याद हैं मुझे क्योंकि वो सारे के सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स ब्रिलियंट थैंक यू सो मच सर एंड आई थिंक दिस इज द बेस्ट थिंग व्हाट एक्टर्स वुड एवर लाइक टू लिसन थैंक यू सो मच सर कैन वी हैव द फोटो ऑप्स कैन वी हैव द मेन स्टार कास्ट इन द सेंटर नाउ द प्रोटैगोनिस्ट अरबाज सर देव सर प्लीज रिस्लान सर अध्यन सो मच सर गुरली मैम थैंक यू मंच बनी रही आई अप्रिशिएट इट थैंक यू Ladies and gentlemen, our main star cast, yay! Truly delighted to take a look at all of them on the big screen. Good luck. To my left side, aap log bade fans hai, just like me, maybe all put a hands together, ladies and gentlemen, one more time. Thank you so much. Should we do the unveiling now, sir? At the countdown of 10? No. Rockstar won't go down. Sir, we want to do the countdown for us of 10 and we'll have, yeah, listen now, we'll do the main batari na chira, everything ho kya hai na chira, mujhe sahel ho gai manzilein, wo hawa ke rukh bhi badal gaye, Arbaaz Khan sir ka haath mein aa gaya, ke chiraag raah mein chal gaye, hum sab ke chiraag bilkul bhi nahi dekh rahe na, aap sab seats, and we all come down, so we're gonna have the countdown of till 5, 10 to 5, and we'll start stepping down slowly and gradually. You can take the mic down and go, and for the last two countdowns, of course, we'll have the grand unveiling. We're going to have the audio visual, dosto. I'm going to request you all to be seated, friends from the media. Agar aap bhi baith jayenge, to sabhi enjoy kar payenge hamara audio visual. After that is the grand launch of the poster. Omar Sheikh sir, the producer of a film is very, very important, sir. Aapka poster launch hi itna bada hai, to main soch rahi hu ki iske baad ka unveiling aur launch, music launch, film launch kitna bada hoga. Main imagine nahi kar sakti hu, lekin main aapse inke dates abhi se hi le lungi. Thank you, sir. Ladies and gentlemen, 10 and 9. 10 and 9 or only 10? 10 and 9. All right. Come on, ladies and gentlemen, maybe you all put a hands together for them. 8, 7, 6. Okay, so I'm going to request the lovely lady. 5. Sorry, that was a mistake. No, absolutely. Let me tell you, I just loved your acting of the rock star. I'm going to ask you more details when you go off the stage. So can we have 4 with you? 4. Wow, that was very sensuous. 4. I like that. And 3. And ma'am, you are very important for us. Ooh. Okay, and now may I please request everyone to kindly, I'm going to escort everyone to step down. Director sahab, aap one kahenge, lekin off the stage se. Please, aaiye. Just the 5 of you on stage. Full light. Simran ma'am. The lights? Full yes. Light. Can we have the lights on? Sir, aur hukum kijiye, friends of the media. Bahut best dena sab kuch. Media coverage. Yeah, we all owe it to the press and the media. Thank you to all the friends from the media. May we please request our director, Nishant sir, and Omar Sheikh sir, the producer of Return Ticket.
to be on stage with us, to join the main cast. Thank you. अच्छा ऐसे प्रोड्यूसर डायरेक्टर रमाकांत जी हमेशा साथ में होने चाहिए. अच्छा सर पहले प्रोड्यूसर का लिखते हैं कि डायरेक्टर का. मुझे बड़ी परेशानी होती है पहले किसका नाम लो. हमेशा प्रोड्यूसर. यस इट्स ऑलवेज प्रोड्यूसर. ऑब्वियसली प्रोड्यूसर है इसलिए डायरेक्टर है. बिल्कुल बिल्कुल इसके लिए हम सब हैं. प्रोड्यूसर सर थैंक यू सो मच. इसलिए आप लेट आए सर बिकॉज यू न्यू वी ऑल वेट फॉर यू. एब्सोल्युटली थैंक यू वेरी मच. नाउ बिफोर वी गो अहेड प्लीज अ लास्ट वर्ड. I just said it all. I mean, I didn't expect this, and I'm actually really looking forward. It's actually quite deep and very emotional, I guess. And because it is a very emotional subject, I'm actually a little overwhelmed looking at the poster. It's very, very intriguing. Sir, बहुत अच्छा बना आपने. Honestly, दिल से बोल रहा हूँ. Thank you, Adil. बहुत बहुत शुक्रिया. Ruslan, what do you like to say at the grand unveiling of the poster? Just the last word, please. So obviously we didn't know what to expect. ये poster हमारे साथ share नहीं किया गया था. तो this was the first time I saw it too. And अब मुझे धीरे-धीरे समझ में आ रहा है कि इनका vision, निशान जी का vision थोड़ा अलग है हमसे. Because I did not expect. Me and Ruslan thought कि वो जो insta पे जो app आते हैं ना, जिसपे लोग बूढ़े हो जाते हैं, I thought हमारे चार पांच की photo ऐसे होंगे. No, because we really didn't know. But this is something else. ये हमारे emotional quotient से बहुत ऊंचा है. So we are part of a beautiful film. मुझे ऐसा लगता है. So looking at this woman with her back, I was taken aback. Let me just as simple as that. It looked really nice, and I guess it tells in just one picture. It tells a lot of the story. So it's lovely. Wow. Gurleen के पास हम बाद में आएंगे. देव पहले आप बताइए. I'm completely moved. मुझे बिल्कुल भी expectations नहीं थी कि ऐसा कुछ आज होने वाला है. मुझे ये idea था कि कुछ धमाका होने वाला है. निशान जी ने बताया था. और इनकी poetry मैं बहुत time से सुनता आ रहा हूँ. बहुत कम लोग जानते हैं कि निशान जी बहुत अच्छा लिखते हैं poetry भी फिल्मों के साथ साथ. Thank you. तो मैंने काफ़ी poetry सुनी है. और if I'm not wrong ये आवाज़ भी शायद निशान जी नहीं. अच्छा तो बहुत ही ज़्यादा सुकून मिला सुन के और बहुत कुछ सीखने को मिल गया कुछ सेकेंड्स के अंदर लाइफ के बारे में. और निशान जी आपके लिए एक शेर कहना चाहूँगा जो मैंने कहीं सुना था बहुत ही छू गया था मेरे दिल को कि जो मौलवी साहब होते हैं हमारे मस्जिद में और गांव में तो उन्होंने एक बार ऐसे ही तस्बीह को फेंक दिया. तो उनसे पूछा किसी ने कि आप तो अल्लाह की इबादत करते हैं आपने तस्बीह को फेंक क्यों दिया. तो उन्होंने बोला कि बहुत ही ज़्यादा टचिंग है मेरे हार्ट के बहुत क्लोज है क्योंकि मैं इसको फॉलो करना शुरू कर चुका हूँ कि उसका नाम गिन गिन के कैसे लूँ जो बेहिसाब देता है. तो निशान जी मैं चाहता हूँ कि आपको भी बेहिसाब मिले. हम सबको इस फिल्म के जरिए बेहिसाब मोहब्बत बेहिसाब प्यार और बेहिसाब सक्सेस मिले. थैंक यू सो मच. You know, for now, just don't think about the story, but just think, how do you feel about the brand poster launch? I'm amazed. Seriously, मुझे बहुत ही अच्छा लगा. I'm shocked. और मैं इतना ही कहना चाहूँगी कि हमारी पूरी मूवी की जो स्टोरी है इस पोइट्री में बयान करती है. यही स्टोरी है, यही पेन है, यही दर्द है और यही इस लड़की की जर्नी है. थैंक यू निशान जी सो मच. थैंक यू अमर जी. थैंक यू फॉर ट्रस्टिंग मी फॉर दिस रोल. दो इम्पॉर्टेंट करेक्टर जो छूट गए थे जो समय नहीं थे मोनिका और आसिफ. प्लीज स्टेज पर आइए. आप एक काम करिए ना, आप बीच में आ जाइए तो मैं आपको देख के ना बात. आप पीछे आ जाइए इनके. हाँ यहाँ आ जाइए. इधर इधर आ जाइए. इधर आ जाइए. हाँ यहाँ यहाँ आगे आ जाइए. हाँ बस हाँ ठीक है. ये फिल्म जैसे साउंड करती है जी जी. सबसे पहले ये उसका कॉन्सेप्ट शेयर किया गया तो आपको आपका क्या रिएक्शन था.
तो ये फिल्म का नरेशन मुझे डायरेक्टर्स ने दिया था, निशांत का डायरेक्टर हैं, और एक बहुत ही इमोशनल हार्ट रेंचिंग स्टोरी है, एक एक फैमिली के बारे में, एक औरत के बारे में, उसकी जो लाइफ में जो हुआ है और जो इनजस्टिस हुआ है उसके साथ, और कैसे उसके साथ उसने कई सालों तक अपनी ज़िंदगी बिताई है, और उसकी वजह से उसके इर्द गिर्द जितने लोग हैं उनकी भी ज़िंदगी कितनी इफ़ेक्ट हुई है, और एक स्टेज के ऊपर फैमिली में पता चलता है कि क्या इंसिडेंट हुआ है, और हाउ द फैमिली यूनाइट्स टुगेदर एंड ट्राइज टू गेट जस्टिस ऑन अ वेरी वेरी सपोजिटली, मतलब जिसमें सोसाइटी में हम लोग जिस चीज़ को टैबू भी मानते हैं और लोग मतलब ओपन होने में डरते हैं के कॉन्सिक्वेंसेस जो फेस करने पड़ेंगे सोसाइटी के, उसको फेस करते हुए हाउ द चैलेंजेस आर मेट एंड दिस फैमिली फाइट्स एंड अल्टीमेटली ट्राइज टू गेट जस्टिस. तो इट वाज अ वेरी वेरी इंटरेस्टिंग स्टोरी, और जो पार्ट मुझे दिया गया है बड़ा इंटरेस्टिंग है, सो आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू बीइंग अ पार्ट ऑफ दिस फिल्म. जी जी जी. तो जैसे सोसाइटी के अंदर बहुत से ऐसे इश्यूज़ हैं जो अब बहुत सालों से, मतलब वी आर ऑल कॉन्स्टेंटली ट्राइंग टू यू नो गेट जस्टिस फॉर अ लॉट ऑफ थिंग्स इन अ लॉट, एंड पर्टिकुलरली फॉर रेप विक्टिम्स, यू नो समटाइम्स इज जस्टिस डिलेड ऑल्सो इज जस्टिस डिनाइड, बट एट द सेम टाइम एज लॉन्ग एज देर इज एनी काइंड ऑफ अ सपोर्ट सिस्टम from the family, from the society, then most of these people who have the courage to come out in the open and you know get justice for themselves. So it's a very sensitive subject, very sensitive topic, and it has been handled in a very very nice creative manner and woven into a very beautiful, interesting and in a way even entertaining story. तो एज एन एक्टर आई थिंक इट इज़ इस रोल में काफ़ी कुछ है ऑफर करता है मेरे लिए, क्योंकि इसमें एक रेंज ऑफ एज का भी है, मेरा कैरेक्टर 20-25 साल एक ही मतलब ग्राफ उसका है, सो देर इज़ अ स्मॉल पोर्शन ऑफ माई फिल्म मेरा प्लेइंग अ वेरी यंगर मैन, and then a lot of the portion is of an older man which I have not yet played in a long time. I don't think I've played a 60 year old person in any of my films, so it'll be a very interesting, a challenging you know character to play, and with the help of the director I guess I will understand how he wants me to portray it, and we'll convey the role. हाँ, तो ये सारे यंग लड़के हैं, टैलेंटेड लड़के हैं, इनके साथ एक अपॉर्चुनिटी मिल रहा है मुझे भी काम करने का, इनसे भी कुछ यू नो सीखने का, बिकॉज दे आर ऑल वेरी वेरी एंथुजियास्टिक टैलेंटेड एंड यू नो देयर इज लॉट्स टू लर्न फ्रॉम देम, सो आई लुक एट इट एज एन अपॉर्चुनिटी व्हेन आई कैन वर्क विद ऑल दीज एनर्जेटिक यंग एक्टर्स एंड दे आर ऑल हार्ड वर्किंग एंड आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड. आई थिंक वी हैव अ गुड टीम एंड अ गुड बंच ऑफ एक्टर्स हु आर very I would say charged and have got a lot to prove and you know are really excited. Thank you Tinka Singh in the house. Kya hal hai bhai, kaise ho? Ha, April 15 se shooting hai bhai Ayodhya mein. Abhi tak nahi hua. Prakash ji abhi London mein phans gaye the quarantine mein, to he just finished the script. So now we go on the floor soon. बाबा लाएंगे क्रांति. आई थिंक जहाँ तक रिटर्न टिकट का सवाल है, एक बहुत ही इमोशनल कहानी अबाउट अ रेप, अबाउट द सर्वाइवल ऑफ अ रेप रेप विक्टिम, इज एन इमोशनल फैमिली ड्रामा जो, और मैं एक एंटैगनिस्ट का किरदार प्ले कर रहा हूँ फिल्म में. ज़्यादा जो है अभी मैं अपने किरदार के बारे में कह नहीं सकता, बट एक बहुत ही इंटरेस्टिंग किरदार इसलिए है मेरे लिए प्ले करना, बिकॉज ए इट्स एन एंटैगनिस्ट, बी बिकॉज एक एज ग्रुप दिखाया है हम लोगों ने, फ्रॉम बींग अ 30 ईयर ओल्ड टू बींग a 65 year old, so it's going to be a very difficult task for me to play this. ये किरदार मैं पहली बार ऐसा करने वाला हूँ कि मैं एक 65 साल का आदमी प्ले करने वाला हूँ, सो इट्स वेरी वेरी इंटरेस्टिंग एंड वेरी इंट्रीगिंग फॉर अस. और जिस सेंसिटिविटी से आई थिंक निशांत सर ने, आई थिंक इवन द पोस्टर लॉन्च को हैंडल किया है, जो पीछे बैकड्रॉप था एक पोइट्री थी, द पोस्टर इज सो ब्यूटिफुल, एज अरबाज सर सेड, कि एक
बैक शॉट है लड़की का, एक पेंटिंग है लड़की की, उसने सब कुछ कह दिया. सो आई एम रियली होपिंग दैट यू नो पीपल कनेक्ट विद द फिल्म. आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू स्टार्ट फिल्मिंग फॉर दिस. जी मैं हुआ नहीं तो मैं देव मेरे फ्रेंड हैं, रुसलान मेरे फ्रेंड हैं, अरबाज सर को ऑब्वियसली मैं पहले से जानता हूँ और सबके साथ आई एम श्योर काम करके बहुत अच्छा लगने वाला है. जब आप दोस्तों के साथ काम करते हैं तो आपकी केमिस्ट्री कुछ अलग ही होती है बिकॉज आपका एक तरीके का कम्फर्ट लेवल होता है. सो आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू वर्किंग विद देम. जी नो आई थिंक OTT ने बहुत लोगों को मौका दिया है. ऑब्वियसली मेरी शुरुआत फिल्मों से हुई और मैं हमेशा फिल्में करना चाहता हूँ, लेकिन जहाँ तक फिल्मों का सवाल है, OTT का सवाल है, आज जो एक बीच का दीवार थी वो अब टूट चुकी है और आश्रम की वजह से लोगों ने इतना प्यार दिया मुझे. आश्रम बिकेम वन ऑफ द मोस्ट सक्सेसफुल शोज़ ऑन OTT प्लेटफॉर्म. अभी मेरे कुछ 13 शोज़ OTT शोज़ मैंने साइन किए हैं, तो लोग बहुत कुछ देखने वाले हैं मुझे OTT प्लेटफॉर्म पर और मेरे गाने हैं, बहुत कुछ हो रहा है. बट अगेन कमिंग बैक टू योर क्वेश्चन, आई एम वेरी थैंकफुल कि Amazon, Netflix, Sky9, ऑल दिस प्लेटफॉर्म्स हैव गिवन एक्टर्स लाइक अस अनदर लाइफ, हमें मौके दिए अलग अलग किरदार प्ले करने के लिए. आई ऑलवेज बी ग्रेटफुल. डन. थैंक यू. थैंक यू. फर्स्ट क्लास. मेरी जरूरत तो नहीं है ना. फिल्म का नाम है रिटर्न टिकट 30 साल बाद, जैसा कि अभी आपने सुना. और फिल्म बहुत ही सेंसिटिव सब्जेक्ट को लेकर बनाई जा रही है. रेप विक्टिम के ऊपर एक फिल्म है और हमारे देश में कोशिश करने के बावजूद ये चीज़ें कम नहीं हो पा रही हैं. शायद इस फिल्म के ज़रिए एक इमोशनल जर्नी जो हम दिखा रहे हैं, लोगों की सोच में थोड़ी जो है बदलाव आएगा कि नहीं यार, हर इंसान की एक पर्सनल स्पेस होती है, हर इंसान की एक डिग्निटी होती है, हर इंसान की एक इच्छा होती है, उसके अगेंस्ट जाके उससे कभी भी कोई भी काम ज़बरदस्ती नहीं कराना चाहिए. तो ये फिल्म इस बारे में है. और रही बात मेरे किरदार की, तो जो मेरा यंग वर्जन है जो कि अरबाज भाई और श्वेता जी का बेटा बना है, वो है कुणाल, जो मैं अपनी एज प्ले करूँगा. और जो मेरा ओल्ड वर्जन है, वो हम जो चार दोस्त हैं, अध्ययन, मैं, रुजदान और अमित, तो वो किस तरीके से बहुत ज़्यादा रिवील हो जाएगा. तो इस तरह की कुछ फिल्म है, मैं ज़्यादा बताऊँगा तो अभी गड़बड़ हो जाएगी. जस्ट द बिगनिंग. मेरी जितनी हाइट है इससे और ट्रिपल हाइट कर लीजिए, वहाँ देखता हूँ मैं OTT प्लेटफॉर्म को. क्योंकि जिस तरह का ये माहौल हो गया है कोविड की वजह से, हम लोग नहीं जा पा रहे हैं थिएटर में मूवीज़ देखने के लिए, लेकिन हमारी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम अपने ऑडियंस को हमेशा एंटरटेन करते रहें. और ये एक ऐसा माध्यम है OTT जो हमारे ऑडियंस को उनके टेंशन, उनके डिप्रेशन, उनकी सारी परेशानियों से दूर करके उनको एक एंटरटेनमेंट देता रहे, उनको एक सीख देता रहे, उनके साथ कुछ ना कुछ इन्वॉल्व रहे, जिससे कि जो एक मेंटल प्रेशर होता है इंसान के अंदर जब काम नहीं होता है, जब हम बाहर नहीं जा सकते हैं, जब हम इस तरीके के प्रोसेस में होते हैं कोविड की वजह से, तो एटलीस्ट वो अपने मूड को लाइट रख सकें और एंटरटेन हो सकें साथ साथ. तो OTT इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. जी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है. और जैसे कि बात की जाए अगर राजनीति फिल्म की, तो मुझे लगता है मल्टी स्टारर फिल्म में मैंने उससे अच्छी फिल्म नहीं देखी आज तक, जिसमें कम से कम 150 किरदार थे और हर किरदार का एक स्टार्ट था, एक जर्नी थी और एक एंड था. तो इसी तरह यहाँ पे, और मैं तो बहुत ज़्यादा रिलैक्स हूँ क्योंकि आई नो व्हाट आई एम प्लेइंग और उसका कितना जर्नी है और वो कैसे इंसाफ दिलाता है अपनी माँ को. तो और ऐसा नहीं, आई थिंक एक्टर्स ऐसा नहीं सोचते कि उनका स्पेस कम हो रहा है या कुछ, जो उनका किरदार है वो उसे अच्छे से निभाने की कोशिश करते हैं बस. सर मैं आपको ये 30 साल बाद की कहानी तो बताऊंगा नहीं, रिवील कर नहीं सकता, बट मैं ये बताऊंगा इसमें मुझे ज़रा भी टफ नहीं हुआ कास्टिंग करने में, क्योंकि कम सर हमारे डायरेक्टर हमारे साथ है, तो इन्होंने मुझे इतना फ्रीडम दिया इस चीज़ को लेके कि आप कास्टिंग अपने हिसाब से कर सकते हो. ये फर्स्ट टाइम हुआ है कि एक कास्टिंग डायरेक्टर को एक ये मिला है कि आप बिंदास अपने हिसाब से कास्ट कर सकते हो, लोगों को बता सकते हो, आप अपने हिसाब की कास्टिंग कर सकते हो. दैट वाज माय हैप्पीनेस इन दिस. अरबाज जी के साथ मेरा पहला प्रोजेक्ट है, बट हम बहुत टाइम से उनको जानते हैं, एक दूसरे को जानते हैं, बट काम इवेंट किया हुआ है. देव मेरा दोस्त है, हम दो फिल्म कर चुके हैं ऑलरेडी. रुसलान इज़ मेरी आज
आज ही सुबह मुहूर्त हुआ है मेरी वेब सीरीज का, उसमें रुस्लान भी है, तो वैसे मैं उससे जुड़ा हुआ हूँ। ये दूसरी फिल्म है उसके साथ में, और बाकी ये कास्ट सब हमारे फ्रेंड सर्कल ही है, तो दिस वॉज रियली गुड फॉर दिस कास्टिंग मैंने जो की है इसमें। आई एम रियली थैंकफुल निशान जी टू होपिंग और मेरे ऊपर भरोसा करने के लिए। सर मुझे ब्रीफ तो ये है कि जो एक लड़की है, आप है ना, अपनी गलती कभी नहीं छुपा सकते हो, ये एक बात है। अगर आप अपनी गलती छुपाना जान जाओ तो आप भगवान हो गए, पहली बात तो। हमारी जो गलती है हमको इसी जन्म में भुगतनी पड़ती है, तो वो चाहे 10 साल हो, 20 साल हो, 30 साल हो या 40 साल बाद हो, बट वो हमें आती है सामने, तो वो आ गई। तो इसी फिल्म का वही दृश्य है कि 30 साल बाद वो कैसे एक लड़की अपने आप को प्रूव करती है कि मेरे साथ कुछ ऐसा रेप हुआ है, तो दिस इज़ ऑल अ फिल्म अबाउट। जी सर, अब एक बात बताओ, अब हमारे एक्टर्स को आप देख चुके हो, इतने सब हैंडसम डैशिंग लोग हैं, और हम उनसे एज कराने जा रहे हैं 65, तो सबका यही मत होगा, मैं 65 यार, मुझे हैंडसम हंग का काम दिला, मुझे यार कुछ डांस करा, मुझे एक्टिंग करा, तो इसके अंदर एक तो मुझे एजेड बना रहा है, ऊपर से 60 साल का बना रहा है, उसमें मेरे बच्चे भी दिखा रहा है, यार मतलब ये कैसे होगा? तो हमने उनको कैसे कन्वेंस किया और हमने उसको कैसे लाया, दैट वॉज वेरी टफ टाइम फॉर अस। मतलब निशान जी ने उसको बहुत स्मूथली लिया, हमने बहुत सारे एक्टर्स से बात की, हमारे साथ श्वेता नहीं है, श्वेता तिवारी इज प्लेइंग मुग्धा गोडसे हमारे साथ नहीं है, उन्होंने भी बहुत अच्छा कैरेक्टर प्ले किया। इनको कन्वेंस करना, एक लेडीज़ को एक्चुअली कन्वेंस करना इज़ वेरी टफ, आपको भी पता है, एजेड अगर किसी को बता रहे हो आप, तो दिस वॉज माई जॉब व्हाट आई हैव डिड, और निशान जी ने उसमें मेरी हेल्प की। नहीं छिछोरी के कहा, बेसिक कहानी क्या है कि ये कहानी है आपके ज़िंदगी के तजुर्बों के बारे में, और आपने कभी भी लाइफ में कुछ भी किया है अपराध, कुछ भी किया है अगर ज़िंदगी में, तो उसका भुगतान आपको करना पड़ेगा। इट्स ऑल अबाउट कर्मास, ये फिल्म उस बारे में। रिटर्न टिकट मतलब क्या? रिटर्न टिकट मतलब कर्मा, कर्मा। आज आपने कोई बीज रोपा है, हम कई बार कुछ चीज़ भूल जाते हैं ज़िंदगी में, लगता है कि इट्स ओके, हो गया, नहीं होता है, जवाब देना पड़ता है यहीं पे, इसी जगह पे। तो रिटर्न टिकट ही जी मैं यही कहूँगी कि बहुत चैलेंजिंग किरदार है ये, और एक लड़की की जर्नी है 17 इयर्स की एज से लेके 55 इयर्स की एज तक, उस लड़की के साथ क्या क्या होता है और क्या हुआ उसके साथ, क्या मिस हैपनिंग हुई, कैसे वो रेप की विक्टिम बनी, सो उसका पेन, और इट्स अ यू कैन से इट्स अ कॉम्प्लेक्स कैरेक्टर, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है उस लड़की के अंदर, बहुत ज़्यादा दर्द है, बहुत ज़्यादा पेन है, जो वो 30 साल तक अपने हस्बैंड से छुपाती है, अपने सके बच्चे को वो प्यार नहीं करती है, और वो क्या चाहती है कि वो उसको मार दे। सो इट्स ऑल अबाउट दैट गर्ल्स पेन, उस लड़की की एक पेन की जर्नी है 17 साल से लेके 50 साल की उम्र तक। मुझे लगा कि इट्स टू अर्ली फॉर दिस काइंड ऑफ रोल, बट निशान जी ने जो मुझे कॉन्फिडेंस दिखाया कि नहीं गुरलीन, इसमें 17 साल की एज है तुम्हारी, फिर उसकी जर्नी शुरू होती है धीरे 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 धीरे, और कैसे वो 50 साल की उम्र में जाके उसको इंसाफ मिलता है। सो मैं बहुत लकी हूँ निशान जी ने मेरे ऊपर वो ट्रस्ट किया, एंड उनकी शुक्रगुजार हूँ उन्होंने मुझे ये रोल ऑफर किया। सो आई थिंक ऐसा रोल आपको लाइफ में एक बार ऑफर होता है, और आप बहुत लकी होते हो अगर आपको ऐसा रोल ऑफर हो, जैसे लाइफ टाइम मैं बोलूँगी कि ये मेरे लिए एक अचीवमेंट वाला रोल है। वही मैंने उनको भी मैंने वही बोला था, लेकिन उसमें क्या था कि जो उसका प्लस पॉइंट था कि वो 17 साल की भी है, सो पहले वो 17 साल की होती है, फिर वो 20, 30, 40 एंड फिर वो 55 की हो जाती है। सो ये नहीं कि 55 ही है मूवी में, उसकी जर्नी स्टार्ट ही 17 साल की एज से होती है। सो मेरे लिए दो रोल्स हैं, एक 17 साल का और एक 50 साल का। काफी
ऑफ कोर्स इस लड़की की कहानी है रिटर्न टिकट जो उसको 30 साल बाद इंसाफ नहीं मिला. सो अरबाज जी इज प्लेइंग माय हस्बैंड. देव शर्मा इज प्लेइंग माय लाइक जो और ये सब जो तीन चार लड़के हैं कैसे उस लड़की के साथ वो क्या होता है और पूरी स्टोरी मैं आपको बता दूंगी तो मूवी में क्या देखेंगे. लेकिन एक लड़की के दर्द की कहानी है 17 साल की उम्र से लेकर 50 साल की उम्र तक उसकी जो पेनफुल जर्नी. आजकल OTT ही चल रहा है क्योंकि कोरोना एंड लॉकडाउन की वजह से हम लोग थिएटर्स में तो जा नहीं सकते. सो OTT वालों के लिए बहुत गोल्डन चांस है, उनको ये प्लेटफॉर्म हमको मिल रहा है काम करने के लिए और ये बहुत जल्दी सबके मोबाइल्स पे भी हम लोग आ जाते हैं. सो आई एम वेरी थैंकफुल फॉर उमर जी, निशान जी फॉर गिविंग मी दिस ब्रेक एंड ट्रस्टिंग मी कि मैं ये किरदार को बखूबी निभा सकती. थैंक यू सो मच. मेरा कैरेक्टर तो फर्स्ट ऑफ ऑल बहुत इम्पॉर्टेंट है और वो मैं अभी डिस्क्लोज नहीं करूँगी. जब आप लोग मूवी देखेंगे तब आपको पता चलेगा. बेसिकली ये मूवी यू नो लाइक बेस्ड है एक लेडी पे, राइट. जो भी हमारे सोसाइटी में केसेस होते हैं और उनको इंसाफ नहीं मिलता, उनको जस्टिस नहीं मिलता है, तो उस पर ये बेस्ड है स्टोरी. आप जब मूवी देखेंगे जब आपको पता चलेगा. और मैं एक चीज़ कहना चाहूँगी कि लाइक आप जो भी करते हैं, जो भी गलत करते हैं, अच्छा करते हैं, बुरा करते हैं, उसका आंसर, उसका भुगतान आपको यहीं भुगतना पड़ता है, राइट. तो ये स्टोरी कुछ इसी तरह है. और रही मेरे कैरेक्टर की बात, सो आई डिडंट वांट टू डिस्क्लोज राइट नाउ. आप मूवी देखेंगे तो आपको पता चलेगा. थैंक यू. ये ना ये हर प्रोड्यूसर हर इंडस्ट्री वाले ने ना ऐसा फिल्म बनाना ज़रूरी है. लोगों तक अच्छा मैसेज पहुंचाओ, समझा. अच्छा मैसेज पहुंचा रहे इन लोग. जो मैं इतना टाइम से जो वीडियो बना के बोलता हूँ ना कि कुछ तो ऐसा कानून निकालो जो हमारे माँ बहनों को ना खुलेआम फिर घूमना पड़े. नहीं तो ये साले जो दरिंदे जो माँ बहनों का रेप करते हैं ना, बेटियों का करते हैं, वो कुछ टाइम के बाद चूतिया लोग छूट के आते हैं, फिर कोई ना कोई बेटी किसी की शिकार होती है, समझा. तो ये बहुत अच्छा मैसेज दे रहे. आप कुछ किरदार कर रहे हैं? अभी तो करना पड़ेगा ना, बुलाया तो करना ही पड़ेगा. हाँ, जो भी ऐसा करेगा उसको ठोकने का काम मेरा ही है ये फिल्म में. हाँ, जो भी अभी ये करेगा ना उसको मारने का काम मेरा है. नहीं अभी कुछ भी हो सकता है ना. हाँ, अभी कुछ भी हो सकता है, हमारे को मालूम है ना. अचानक में भयानक काम कर देता हूँ मैं. हाँ, ऐसा है. बाकी सब ठीक है ना? आप लोग खुश रहो. हाँ, नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको भी, क्योंकि आप लोग के वजह से दुनिया को पता चलता है क्या होता है वो. हाँ, तो पहले तो आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद. ओके, चलो. थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू. कंटिन्यू.